guys, welcome back to my channel. I'm Muskan and I hope you all are safe and doing great. So if you're watching my video for the first time, please take a moment to subscribe my channel and don't forget to hit the bell icon for my videos prior notification. So guys, आपको thumbnail और title देख के पता चल गया होगा कि आज की वीडियो किस टॉपिक पे होने वाली है एंड आई एम सो सॉरी कि बहुत टाइम से मैं कैबिन क्रू रिलेटेड वीडियोस नहीं डाल पा रही हूँ, आप लोगों से कनेक्ट नहीं कर पा रही हूँ एंड अभी भी जस्ट मैं फ्लाइट से आई हूँ तो अभी बज रहे हैं 10 के इस शाम रात के 10:30 एंड जब तक आपको ये वीडियो मिलेगी आई गेस 11 या 12 बज चुके होंगे। बट ये वीडियो मैं इसलिए बना रही हूँ बिकॉज अभी ही अपडेट आई हूँ एंड आई वॉन्ट एवरी वन ऑफ यू टू अप्लाई फॉर दिस जॉब विच इज़ गोइंग टू बी इन दिल्ली। सो आज ही इसका जो नोटिफिकेशन है आया दैट विस्तारा इज़ हायरिंग कैबिन क्रू फ्रेशर कैबिन क्रू मेल एंड फीमेल इन दिल्ली एंड बेंगलुरु। सो आज की वीडियो में मैं बताऊंगी आपको कैसे अप्लाई करना है एंड अभी आई गेस कुछ देर पहले ही ये नोटिफिकेशन आई है। सो आप लोगों में से जो जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ इस वीडियो को देखने के बाद फटाफट जाएं एंड अप्लाई करें सो दैट आपका जितना जल्दी मेल और एप्लीकेशन शॉर्टलिस्ट होगा उतना जल्दी आपको मेल कंपनी की तरफ से आ जाएगा। सो विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स स्टार्ट विद द वीडियो गाइस। तो आपको पता है कि आपको कैसे वैकेंसी चेक करनी है। आपको विस्तारा करियर्स पे जाना है, देन वहाँ पे कैबिन क्रू का ऑप्शन है जो कि आपको सिलेक्ट करना है। कैबिन क्रू में आप जैसे ही जाओगे नीचे आप देखोगे कैबिन क्रू 2 आई हैं। 24 नवंबर जो कि आज ही है, आज ही आया है ये नोटिफिकेशन। अभी आप कोई भी क्लिक कर दो। फर्स्ट वाला आई गेस फॉर दिल्ली के लिए है एंड सेकेंड वाला जो है वो बेंगलुरु के लिए। अभी आपको कैसे पता चलेगा, जब आप क्लिक करोगे ना सबसे लास्ट में लिखा होगा लोकेशन दिल्ली। नाउ लेट्स क्विकली टॉक अबाउट दी की एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो एवरीवन नोज, आप पढ़ भी सकते हो, वहाँ लिखा रहता है। लेट्स जस्ट क्विकली talk about their eligibility. So eligibility is Indian national, valid passport, पैन कार्ड, आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए, at least 18 years of age at the time of joining and not more than 32 years. So 32 ईयर्स भी आपके पास आप तभी दे सकते हो इसमें अगर आपके पास कैबिन क्रू में एक्सपीरियंस है, देन ओनली आप 32 तक इंटरव्यू दे सकते हो एंड मिनिमम 18 है। हाइट शुड बी एटलीस्ट 155 सेंटीमीटर्स फॉर फीमेल एंड 170 सेंटीमीटर्स फॉर मेल एंड वेट प्रोपोर्शनेट टू बीएमआई। बीएमआई भी बता देते हैं। फॉर फीमेल इट्स 18 से लेके 22 के बीच में आपका होना चाहिए एंड फॉर मेल 18 से लेके 25। फ्लुएंसी इन इंग्लिश एंड हिंदी, नो विजिबल टैटू मार्क और एनी ऑन एनी पार्ट ऑफ द बॉडी। नाउ वर्क एक्सपीरियंस की बात करें तो प्रायर एक्सपीरियंस एज कैबिन क्रू इज प्रेफर्ड। तो अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको प्रेफरेंस मिलेंगी। मिनिमम क्वालिफिकेशन 10+2 है। मिनिमम 60% स्कोर आपका होना चाहिए। अभी काफ़ी लोग मुझसे बोलते हैं कि दी हमारा मेल रिवर्ट नहीं आया है, तो इनकी रिक्वायरमेंट होती है गाइज। अगर आपकी किसी भी चीज़ में लैक करते हो, सपोज जैसे इधर मार्क्स की रिक्वायरमेंट है 60% की, अगर आपकी 60% से पॉइंट में भी कम है ना, देन ऑल्सो यू विल नॉट गोना गेट द मेल। हाइट में अगर एक भी पॉइंट कम है देन ऑल्सो यू आर नॉट गोइंग टू गेट द मेल from the company, revert from the company. सो ये इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है एंड अभी आपको अप्लाई कैसे करना है। सिंपली आपको विस्तारा के करियर्स पे जाना है, वहाँ पे कैबिन क्रू का ऑप्शन है। कैबिन क्रू के ऑप्शन में आप जब टच करोगे देन सबसे लास्ट में यहाँ पे अप्लाई नाउ का ऑप्शन आएगा एंड मेक श्योर कि आपने उनके पेज पे अपना अकाउंट क्रिएट कर रखा हो। दैट्स वेरी सिंपल, जस्ट यू हैव टू पुट योर ईमेल आईडी एंड योर पासवर्ड, दैट्स इट, नथिंग अपार्ट फ्रॉम दैट। एंड देन आपको अपना मेल आईडी से यहाँ सिंपली लॉगिन कर लेना है एंड देन आपसे वो कुछ इन्फॉर्मेशंस मांगेंगे, लाइक जैसे कि मैं आपको बताने जा रही हूँ कि क्या इन्फॉर्मेशंस वो आपसे मांगेंगे। हाँ, सो यहाँ पे उन्होंने आपसे नीचे डॉक्यूमेंट्स मांगे जिसमें आपको सबसे पहला डॉक्यूमेंट जो अटैच करना है वो आपका रिज्यूमे है। मेक श्योर कि रिज्यूमे में जो आप एडिट करते हो उसमें अपनी पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगाना ना भूलें। कवर लेटर जिसमें आपके बारे में कुछ चीज़ें होती हैं। डॉक्यूमेंट्स, सो डॉक्यूमेंट्स आप डॉक्यूमेंट्स में आपके यही आ जाएगा पासपोर्ट एंड आधार कार्ड, ये सारे डॉक्यूमेंट्स। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको भेजनी है एंड फुल लेंथ साइज फोटोग्राफ। अगर आपको नहीं पता तो ऑलरेडी मैंने इस पर एक वीडियो बनाई है, प्लीज़ उसको जाके चेक कर लें। प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन, प्रीवियस एम्प्लॉयमेंट, फॉर्मल एजुकेशन, लैंग्वेज स्किल्स, अदर जॉब स्पेसिफिक डिटेल्स, ये सारी आपको करके वीओ प्रोफाइल कर लेना। आप एक बार अगर चेक करना चाहो तो करके आपको सिंपली अप्लाई कर देना है एंड देन यू नीड
you don't have to do anything, just wait for the company revert. एंड कंपनी रिवर्ट आने में टाइम भी लग सकता है, नहीं भी आ सकता है. आई हैव नो इन्फॉर्मेशन अबाउट दैट कि कंपनी आपको रिवर्ट क्यों नहीं कर रही है एंड कब तक करेगी, बिकॉज आई एम जस्ट पासिंग यू द इन्फॉर्मेशन दैट दे आर हायरिंग, दैट्स इट. इसके अलावा मुझे इसके रिगार्डिंग कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि आपको मेल क्यों नहीं आया है, आपने मेल किया, आप बार बार मेल कर रहे हो तब भी आपको मेल नहीं आ रहा है. इस चीज़ के बारे में मुझे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, क्योंकि ये एयरलाइन का डिसीजन है कि वो आपको मेल नहीं कर रहे हैं. अगर नहीं आ रहा है इट्स ओके, बार बार मेल मत करो, अपने बार बार अप्लाई मत करो, बार बार करने से आपको ब्लैकलिस्ट भी कर दिया जा सकता है. सो गाइज, फटाफट जाओ अप्लाई करो, लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है. इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना अपने फ्रेंड्स के साथ. फटाफट जाओ अप्लाई करो एंड बेस्ट ऑफ लक. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ डू लाइक एंड शेयर दिस वीडियो. साइड में मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, प्लीज़ वहाँ पे भी जाके मुझे फॉलो कर लीजिए. सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड नाउ आई विल सी यू गाइज इन माय नेक्स्ट वीडियो. टिल देन बाय एंड टेक केयर, बाय बाय.